रूपवा भयंकर बनाई पसर गईली घाघरा फोफाई। एक रापति बढ़वली अचरवा दोनों नदी मिल के कैली खतरवा। गांव गांव दिहली बहाई पसर गईली घाघरा फोफाई। सर अगर बाढ़ नहीं घोषित होगी तो पूरा जनता के लेकर के मैं बंधा पर सर धरना दूंगा। सतु हमारा नाम है सर, अराजी देवारा करखिया के पूर्व महाप्रधान।